अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आए आपको दिखाते हैं आज एलिफेंट रॉक, जबल अल फील अरबिक में इसको बोलते हैं। ये मदीने से 400 किलोमीटर दूर जगह है अल उला। तो इस जगह पे ये है कि बहुत खूबसूरत खूबसूरत माउंटेंस आपको मिलेंगी इस तरह डिफरेंट शेप्स में। तो यहाँ पे काफ़ी टूरिस्ट आए हुए हैं देखें। और इसके बारे में ये भी मशहूर है कि ये दुनिया का सबसे पुराना हिस्टोरिकल प्लेसेस में इस जगह का शुमार होता है। और आप लोग जब मदीने आएँ, मक्के आएँ, मदीने आएँ तो इस जगह को ज़रूर विज़िट करें। बहुत खूबसूरत व्यू है इस जगह के सब। ये सिटिंग एरियाज़ बनाया हुआ है, शाम में ये लाइट्स वगैरह यहाँ पे ऑन कर देते हैं और बहुत खूबसूरत है ये।